जख्मों पे नमक छिड़क रही गोली दे मरवा जाती। क्या बात है भाई, खिड़ा कुमार चांगा पूरे कसम में सुरा दुनिया में बर्बादी करने को तुझको मैं मिला क्या दुनिया में। ओ तेरी आदत में रो पगली खून बहे दुनिया में बर्बादी करने को तुझको मैं मिला क्या दुनिया में। जख्मों पे नमक छिड़क रही गोली दे मरवा जाती, क्यों जख्मों पे नमक छिड़क रही गोली दे मरवा जाती। इतना दर्द कौन मंत्र पाल दो कौन इतना वैसे बिजनेस खेड़ा वाले कैसे 5 साल तक तेरे पीछे हर मंदिर में ढोक दिए, निकली धोखेबाज जान किस्मत में ताले ठोक दिए। अच्छा हाँ 5 साल तक तेरे पीछे हर मंदिर में ढोक दिए, निकली धोखेबाज जान किस्मत में ताले ठोक दिए। क्यों जख्मों पे नमक छिड़क रही गोली दे मरवा जाती, क्यों जख्मों पे नमक छिड़क रही गोली दे मरवा जाती। आज कलम नहीं हाथ कभी लिखने में फेमस लड़का था। और गाने में लिख रहे हैं गद्दारी गुजर कारवान वाले स्टार लेखक। तेरा नहीं है दोस्त लाडली प्यार मेरा एक तरफा था, आज कलम नहीं हाथ कभी लिखने में फेमस लड़का था। की दवा बता जाती, क्यों जख्मों पे